शायद आज नेट थोड़ा सा इशू कर रहा था। नहीं हो, पहले हम थोड़ा सा थ्योरी क्लास का पढ़ेंगे। आज हमारी तीन क्लासेस हैं, वन इज थ्योरी एंड टू आर प्रैक्टिकल। पहले थोड़ा सा थ्योरी का डिस्कस कर लेते हैं, देन मैं आपको बताऊंगी कि आपने प्रैक्टिकल में क्या करना है। पैटर्न मेकिंग इज बेसिकली अ स्केच। पैटर्न मेकिंग इज बेसिकली अ मेथड इन विच अ स्केच कैन बी टर्न्ड इनटू अ गारमेंट वाया अ पैटर्न विच इंटरप्रेट्स द डिज़ाइन इन द फॉर्म ऑफ द गारमेंट कंपोनेंट। कुकलिन, दिस डेफिनेशन इज बाय कुकलिन। इट इज दैट अ स्केच, एनी फैशन इलस्ट्रेशन और एनी डिज़ाइन और द स्केच कैन बी कन्वर्टेड इंटू अ गारमेंट। How? By making a pattern. And pattern is a basic garment component. Nowadays, sophisticated software programs are also used to make patterns. Basics of pattern making. A pattern is flat while the body is not. Body is three-dimensional. It has width and some bulges and some hollows as well. The body has height, width, and depth. It is depth as well. Height, width, and the depth. And it has the bulges and hollows as well. The waist. बैकबोन के में हमें हॉलोनेस होती है ना, जैसे शोल्डर्स हैं, बस्ट हैं, हिप्स हैं, थाइज हैं, ये आपके क्या हैं, बल्जेज हैं। इस तरह से ही जो आपका एंकल की बोन और रिस्ट की बोन जो प्रोमिनेंट होती है, दोज आर ऑल्सो द बल्जेज। डार्ट्स आर द बेसिस ऑफ ऑल पैटर्न मेकिंग। नाउ व्हाट इज अ डार्ट? दिस इज अ डार्ट बेसिकली। These are the darts. Darts are the basis of all pattern making. They convert the flat piece of cloth into a three-dimensional form which fits the bulges of the body. If we create a dart on any flat piece of paper, it will turn into a 3D shape. How? In the pattern, here is the bust line, and we convert the fabric under the bust line at the waistline into a dart. And in the side seam, this is the side seam. In the side seam, we also convert the extra fabric into the dart. By converting or by making the darts here, the at the point of bust, it will create a bulge. Likewise, at the shoulder line, shoulder line is always us in a slope, and when we join the two diagonal lines, like here is one, and when we join the other, then the distance here between the two will become a dart. A pattern maker typically makes a pattern from a flat sketch with measurements or a two-dimensional fashion illustration. Two-dimensional fashion illustration. Fashion illustration is always a two-dimensional. It can be made sketch with the measurement and a two-dimensional fashion illustration. The basic pattern is very foundation upon which pattern making, fit, and design are based. What type of pattern making
fit and design are based. If we are going to make a closely fit garment, like blouses or some gowns, etc., then the basic or the foundation pattern will be different. And if we are going to make a loosely fit garment, then the basic foundation or the basic pattern would be different. And if we are going to make the jackets and the coats that are worn on another garment, then the basic or the foundation block will be different. The basic pattern is the starting point for flat pattern designing. Basic or the foundation pattern is basically the starting point. It is the basic, it is the foundation, it is the standard form from which we can make many other types of patterns. It is a simple pattern that fits the body with just enough ease for movement and comfort, Chauvin and Ward. Basically, the basic pattern is the simplest pattern that fits the body with enough ease for movement and comfort. When we take the body measurements, there is some amount of measurement. बेटे किसका माइक ऑन है? प्लीज टर्न ऑफ योर माइक्स. वी एड सम एक्स्ट्रा अमाउंट फॉर द मूवमेंट एंड कंफर्ट. इफ वी मेक द गारमेंट द पैटर्न विद एग्जैक्ट बॉडी मेजरमेंट, देयर विल बी नो रूम फॉर मूवमेंट और द comfort, because there is body movement and body needs the comfort. It is not a dead thing or the any solid thing or the non-living thing. कि आप कोई भी जैसे किसी भी चीज को wrap करते हो तो वहाँ पे आपको नहीं चाहिए movement या आपको comfort के लिए. लेकिन human body के लिए हमें movement and comfort के लिए ease चाहिए है. Ease allows. This term is used, ease allowance. When I use the term ease allowance, it means ease allowance is the extra measurement that is taken beyond the body, actual body measurements for ease, comfort or movement. Now, with the ease allowance is added, it is not added into the length of the garment or the pattern. It is always added in the width. Like you will add it in bust measurement, you will add it in waist measurement, and you will add it in hip measurement, but we will not add in it into the center back length or the shoulder length or the full length of the shirt, trouser, or the sleeves. And we will add it into the width of the sleeve as well. Because when we sit or our body parts move, the movement is always in the crosswise direction. The dress is always stretched into the crosswise direction. Is just being loaded. Just to make it easy.
ये आपकी जो एक है स्लाइड, ये भी हाँ जी आ गया। नहीं, ये एक स्लाइड नहीं है आपकी, ओपन हो रही है। देख लेते हैं, अगर ओपन हो जाती है नहीं तो फिर आपके ग्रुप में तो ये आ गई है। चलें, इसका थोड़ा सा हिस्ट्री का मैं वैसे आप लोगों को बता देती हूँ। एक्सक्यूज मी मैम, जी बेटा, मैम आपसे एक बात करनी है। कैन वी टॉक एट द एंड ऑफ द क्लास, और अभी जरूरी है? मैम अभी बस थोड़ी, आप ना थोड़ा सा उर्दू में भी समझा दिया करें, क्योंकि हमारे लिए ये टोटली चेंज है सब्जेक्ट, तो थोड़ा सा मसला होता है समझने में। ठीक है, इट्स गुड, आप लोगों ने मुझे बता दिया, मैं देखूंगी इसको। आई विल ठीक, मैं इसको कंसिडरेशन में रखूंगी। हिस्ट्री ऑफ पैटर्न मेकिंग को हम डिस्कस करने जा रहे हैं। प्रायर टू द इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, द आर्ट ऑफ पैटर्न मेकिंग वॉज हाईली रिवर्ड। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, द टाइम ऑफ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, बेसिकली इट वॉज अ टाइम वेन द इंडस्ट्री वॉज स्टार्टेड। इंडस्ट्री जब शुरू हुई थी, इसको हम इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के नाम पे इस पीरियड को जानते हैं। एंड इट इज़ फ्रॉम 1760 टू 1840, 1760 टू 1840, दिस पीरियड इज नोन एज इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन से क्या हुआ कि जो वो सब चीज़ें पहले हाथों से की जाती थी, उनको करने के लिए कोई हमारे पास मशीनरी नहीं थी, तो इस एरा में मशीनरी जो है वो डेवलप हुई, ऑल काइंड ऑफ मशीनरी इनिशियल लेवल पे। और उसने जितना भी जो भी चीज़ें थी उनको स्पीडी कर दिया, उनको तेज कर दिया। तो पैटर्न मेकिंग भी इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन से पहले बहुत कम थी। टेलर्स मेट्रिकुलसली वर्क विद देयर क्लाइंट्स पर्सनल मेजरमेंट टू कस्टमाइज पैटर्न्स। टेलर्स जो थे वो अपने क्लाइंट्स के साथ की पर्सनल मेजरमेंट्स पे ही काम करते थे, स्टैंडर्ड मेजरमेंट्स पे काम नहीं होता था। क्लोदिंग मेड बाय टेलर्स वाज एलेबोरेट एंड रिलेगेटेड ओनली टू द वेरी रिच। तो उससे क्या होता था कि जो टेलर्स की बनाए हुए कपड़े थे वो सिर्फ वही लोग पहन सकते थे जो बहुत ज़्यादा रिच थे। बट विद द ऑनसेट ऑफ द इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, स्टैंडर्डाइज्ड पैटर्न वॉज असेंशियल टू द सक्सेस ऑफ रेडी टू वेयर क्लोदिंग। पर्सनल मेजरमेंट्स के बिहाफ पे हम रेडी टू वेयर क्लोदिंग को सक्सेसफुल नहीं कर सकते हैं। वी नीड सम स्टैंडर्डाइज्ड क्लोदिंग फॉर द मैस प्रोडक्शन। हमें ज़्यादा मैस प्रोडक्शन के लिए रेडी टू वेयर जो गारमेंट्स हैं उनको प्रोड्यूस करने के लिए हमें एक स्टैंडर्डाइज पैटर्न की ज़रूरत थी एंड है भी। इनिशियल अटेम्प्ट्स टू क्रिएट स्टैंडर्डाइज पैटर्न्स रिजल्टेड इन पुअरली फिटिंग गारमेंट्स विद लिटल डिटेल। जो शुरू में कोशिशें की गई थी स्टैंडर्डाइज पैटर्न बनाने की, तो उससे वो जो ड्रेसेस थे वो पुअरली फिटेड थे, यानी उनकी फिटिंग जो थी वो अच्छी नहीं थी, बेहतर नहीं थी। अब एक बात का आपने ध्यान रखना है, ख्याल रखना है रिगार्डिंग द पैटर्न मेकिंग और गारमेंट कंस्ट्रक्शन, कि फिटिंग का मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि ड्रेस जो है वो आपके बॉडी के साथ स्नगली फिट हो। ठीक है, अब देखिए, मैं यहाँ पे टर्म्स दो तरह की यूज़ करती हूँ पैटर्न मेकिंग में, लूजली फिटिंग फिटेड गारमेंट्स एंड क्लोजली फिटेड गारमेंट। अब क्लोजली फिटेड में आते हैं ब्लाउजेज और गाउन्स वगैरह के अपर्स वगैरह, और लूजली फिटेड में आते हैं जो कि आजकल ट्रेंड में ड्रेसेस हैं जो आपकी बॉडी पे लूजली फिट आते हैं, लाइक कुर्ताज हैं, शर्ट्स हैं, और देन आपकी ड्रेस शर्ट्स हैं, इस तरह के जो